दुनिया के सबसे एक्सट्रीम अलार्म क्लॉक्स। $1 की रोनाल्डो अलार्म क्लॉक, बंद करने को 3 सुई। सू सू सू। ये तो वर्कआउट हो गया। $10 वाली फ्लाइंग अलार्म क्लॉक। अलार्म बंद करने के लिए इसे वापस रखना है। अरे बाप रे, पूरे $100 वाली रेस कार अलार्म क्लॉक। $500 वाली क्रीपर अलार्म क्लॉक। क्रीपर? बाप रे, ये तो फट जाएगा। मैं डर गया। ओ नो, शुक्र है कुछ नहीं हुआ। ये कोई आम नहीं, $1000 वाली टारगेट अलार्म क्लॉक है। इसे बंद करने के लिए शूट करना है। यह पहली बार है। $5000 की स्क्विड गेम्स अलार्म। जैसे इन अलार्म क्लॉक्स के साथ सोना इम्पॉसिबल है, वैसे ही लाइक और सब्सक्राइब एक साथ करना भी इम्पॉसिबल है। ये $10,000 वाली डायनामाइट अलार्म क्लॉक है।